बड़ी होके चार्जिंग हो रही है तो मैं सोचती हूँ वो डाल दो व्हाट्सएप। आपने मुझे डाल दिया व्हाट्सएप। वो ऐसा कुछ नहीं होगा। ओह आपने कहा था इस वक्त उनके खिलाफ सबूत बनना बहुत मुश्किल है। सबूत अभी काम करो। जी मेरे पति का चेक आया होगा लाइफ इंश्योरेंस से। तेरा चेक तुम्हारे नाम का। वैसे आज के फ्यूचर के लिए हर रोज इस कुत्ते को रोटी देने की जिम्मेदारी तुम दोनों को रोटी खिलाने की जिम्मेदारी मेरी। आपके लिए आपसे जीवन साथी के जाने के